याद है बचपन में मम्मी कहती थी नकल्स मत क्रैक करो, इससे आर्थराइटिस हो सकता है। सीन ये है कि हमारे जॉइंट्स को साइनोवियल फ्लूइड लुब्रिकेट करती है। इस फ्लूइड में नाइट्रोजन बबल्स होते हैं जिनके क्रैक करने पर ऐसी आवाज आती है। सो नो, नकल्स क्रैक करने से आर्थराइटिस नहीं होगा एंड इनको क्रैक करने पर जो रिलीफ मिलता है वो बस साइकोलॉजिकल होता है एंड हर चीज लिमिट में ही ठीक होती है। एक्सेसिव क्रैकिंग से हाथ की ग्रिप की स्ट्रेंथ रिड्यूस हो सकती है। ऑब्वियसली अगर क्रैक करने के बाद दर्द हो तो कंसल्ट अ डॉक्टर।